स्टार्ट। ये देखो भाई, साउंड देखो भाई। एयर फिल्टर में से कैसा साउंड आ रहा है वो दिखाता हूँ भाई। एयर फिल्टर खोला हूँ, देखिए साउंड। ये पूरा खाली है, इसके अंदर कुछ है ही नहीं। देखिए। राम राम जी, मैं अनुज, भारत बेंगलोर से। हमारे पास एक लॉन्ग डिक्की स्विफ्ट आई है जो चल चुकी है 2,12,000 कुछ ऐसे ही किलोमीटर चला है, ठीक है। और गाड़ी में टपा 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 ऐसा साउंड आ रहा है। टाइमिंग चेन भी बड़ा शायद हो गया है, कटने वाला है। शायद बुलेट रॉकर का भी प्रॉब्लम है, क्योंकि जब भी देखेंगे इसको खोल के तभी आएगा दूध का दूध और पानी का क्या। तो इस काम को चलिए अंजाम देते हैं और दिखाते हैं। अगर इस चैनल पर नए हैं, अनुज मैकेनिक ऑफिशियल, जल्दी जल्दी से इसको भी सब्सक्राइब करिए एंड सपोर्ट करिए। चलिए शुरू करते हैं। भाई एक लॉन्ग डिक्की गाड़ी आई है, रिवर्स में चढ़ने का नाम नहीं ले रहा भाई। और टाइमिंग का इतना खतरनाक साउंड आ रहा है ना। जोर से आएगा तभी आएगा। फुल जोरा के बनी, जोरा के। हाँ बनी बनी बनी। देखिए भाई, इना इसे डकबे को भाई गाड़ी साइड में डलवा रहा हूँ, कैसा साउंड आ रहा है देखिए। इना होगी, इना होगी। हाँ साक साक ऑफ मार बिड़ी, ऑफ मार बिड़ी। आई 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 स्टार्ट। ये देखो भाई, साउंड देखो भाई। एयर फिल्टर में से कैसा साउंड आ रहा है वो दिखाता हूँ भाई। एयर फिल्टर खोला हूँ, देखिए साउंड। चलिए टाइमिंग खोलते हैं फिर दिखाते हैं। ऑफ छोड़ो छोड़ो, ऑफ करो। दिखाता हूँ भाई गाड़ी कितना चला। ये देखो भाई, 2,12,271 किलोमीटर गाड़ी। स्टार्ट कर रहा हूँ तो कुछ भी लाइट नहीं आ रहा है, सिर्फ एक स्पनर लाइट, वो भी चला गया। चलिए ना खोलते हैं। टाइमिंग खुल गया है, चलिए ना तो दिखाते हैं भाई टेंशनर कितना बाहर आया है। ये है टाइमिंग टेंशनर ऑटो एडजस्टर, जो कि चैन को कितना होना ये टाइट करता है। लेकिन इसका ही कंडीशन कुछ अच्छा नहीं है भाई, देख सकते हैं पूरा बाहर की तरफ निकल गया है, कुछ बचा ही नहीं। देखिए अब चैन जिसके बीच में गैप देखिए कितना है, इसीलिए तो साउंड आ रहा था ना भाई। और पैड खोलने के बाद दिखाता हूँ घिसा है या नहीं। खोलने दीजिए। भाई आयल में देखिए बुलेट रॉकर का कुछ मेटल फूट के बॉल सब आ गया है। देखिए दिखा, और है पूरा भड़के भाई इसमें। ये देखिए, ये देखिए। तो भाई आप प्रॉब्लम देखे होंगे कि जैसे इसका टाइमिंग खोला, क्रैंकेस खोला, तो क्रैंकेस के अंदर से छोटा छोटा बुलेट का रोलर मिला है, जो कि बेरिंग जिसको बोलते हैं। तो अब क्या करना है, इंजेक्टर खोलना है। तो इंजेक्टर हम लोग गलती किए हैं, गाड़ी जिस समय स्टार्ट था उस समय लूज़ नहीं किए हैं। अब देखते हैं ऊपर वाले के भरोसे, अगर इंजेक्टर निकल जाए तो काफ़ी बढ़िया बात है, अगर नहीं निकला तो कुछ और समाधान करेंगे। लेकिन मैकेनिक के हाथ में गाड़ी लगा है भाई, ऐसे ही छोड़ देंगे, खोल के रखेंगे इसको। ये लॉन्ग डिक्की है तो कॉमन रेल में कुछ ऐसा रहता है, तो यहाँ से मुझे हाथ भी नहीं लगाना है, नहीं तो यहाँ से फट करके टूटने का संभावना रहता है। तो पूरा सेट निकालेंगे सिर्फ इंजेक्टर के पास से लूज करके, कार्टून में रखेंगे, ठीक है ना। देखते हैं। हाँ
घूम रहे हैं। चलो जी, पूरा इंजेक्टर घूम गया भाई, देख सकते हैं पूरा घूम गया। गाड़ी वाले भाई साहब यही है, यही पूरा देख रहे हैं। हाँ चलो जी, टाइम मार्किंग नहीं डाले। अब भाई हम लोग सोच रहे थे कि इसमें मार्क डालते हैं, कुछ काट के कुछ कलर करके, लेकिन कुछ और है। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ये पूरा इसमें लिख ही दिया है भाई। वही निकल गया, बढ़िया। चलिए जी, बढ़िया। चलो जी, चलिए जी। अभी सब कुछ आपको बढ़िया दिख रहा है ना? अब देखिए कैसा दिखेगा ये निकालने के बाद। ठीक है, 1 मिनट। चलो जी, अब मैं आपको दिखाता हूँ। इसको लाइन पे रख दिया, यहाँ से चेक करेंगे, निकालेंगे। ये पूरा खाली है, इसके अंदर कुछ है ही नहीं। देखिए देखिए प्रॉब्लम कहाँ, जिसमें प्रॉब्लम होगा मैं आपको सीधा सीधा दिखा दूंगा भाई। इसमें प्रॉब्लम है, ठीक है। इसमें भी देखिए एक भी बॉल्स नहीं है, पूरा बॉल्स इसमें से निकल गया है, ठीक है। बोल के लिए बॉल्स इड़ूता नोड़ी खाली आते हैं। हाँ हाँ चलिए जी, इसको साइड में रखते हैं, कुछ यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको छोटा छोटा नीडल का हम दिखा सकता हूँ, थोड़ा बारीकी से चेक करेंगे तो कहीं पे नीडल्स बॉल दिख जाएगा शायद। इसमें कहीं भी नीडल्स बॉल नहीं दिख रहा है। ಇಲ್ಲ ಹೋಗಿದೆ ನೋಡಿ, ಹೋಲ್ಗರೆನೇ ಇಲ್ಲ ಕಾಣ್ತಾ ಇದೆ ಹೋಲ್ ಎಲ್ಲ ಹೋಗಿದ್ದಾವ, ಎಲ್ಲ ಇತ್ತು ಹೋಗಿದೆ। तो आपको दिखाया कि इसमें प्रॉब्लम क्या से क्या हो गया। भाई गाड़ी जब स्टार्ट रहता है ना, एक अच्छा मैकेनिक का पहचान क्या होता है पता है? जब गाड़ी गुजर रहा है आपके सामने से, अगर आप फॉल्ट को पकड़ ले रहे हैं तो वो होता है परफेक्ट मैकेनिक। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि भाई मुझे सब कुछ आता है, आपसे सीखना है, मुझे बहुत कुछ अभी सीखना है आप लोगों से। मैं तो सिर्फ यहाँ पे फॉल्ट दिखा रहा हूँ कि भाई कौन सा प्रॉब्लम से कैसा साउंड आता है, तो कौन सा प्रॉब्लम रहता है। तो कुछ ऐसा ही था इसमें प्रॉब्लम। अब मुझे क्या करना है, इसको अच्छे से क्लीनिंग करना है। और बाकी इसका जो ऑयल पंप है, ये रहा इसका ये वाल डोर, और ये रहा इसका ऑयल पंप। ऑयल पंप के अंदर जो भी यहाँ पे मैकेनिकल जैम होता है, ठीक है, ऑयल सर्कुलेशन करने के लिए, ये वाला, इसको मैं अभी खोल के दिखाऊँगा। क्या इसके अंदर जो है वो छोटा छोटा बुलेट रॉकर का नीडल्स वाला बेरिंग गया है नहीं, वाल डोर का कंडीशन चेक कराऊंगा कि वो कैसा है। तो अब चलते हैं, थोड़ा देर वेट करते हैं, क्योंकि इसका आइटम आना है, और आइटम क्या क्या इसमें डालना है, कौन कौन से पार्ट्स चेंज करेंगे, वो पूरा आपको दिखाएंगे, ठीक है ना जी। भाई पंप खोला हूँ, इसके अंदर कुछ मेटल पार्टिकल्स है कि नहीं, उसको चेक करने के लिए साफ़ करेंगे, तभी मालूम चलेगा कि क्या कंडीशन है गियर का, कैसा है। इसमें ज़्यादा कुछ स्क्रैच नहीं है, उसको देखेंगे निकाल के। गाली से गाली निकाले ना उसको। ये देखो भाई, इसमें कुछ ऐसा मेटल पार्टिकल्स तो नहीं दिख रहा है। देखते हैं क्या यहाँ पे सीज पड़ गया है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे सीज हो जाता है। चलेगा अपना, ठीक है ना, कुछ भी रह जाएगा। पंप जो है इसका, जो मैकेनिकल जैम है ऑयल खींचने का, वो सही है। यहाँ पे मेन सीज हो जाता है और पकड़ लेता है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं भाई, आराम से चलेगा। जलड़ी के खोलना राजान। और एक और पॉइंट निकल के सामने आया है, इसको भी खोलना है भाई, ऑयल स्टेनर को।
इसको खोल के देखते हैं कि इसमें क्या है, कैसा है, क्योंकि इसमें भी मेन रहता है। भाई ये देखिए खुला है और इसमें भी कुछ कचरा नहीं है। कैसे आएगा भाई? मेन इस साइड है ना जो, ये सब खाली गम है भाई, आना बॉन्ड का है। अगर इसमें आपको मज़ा नहीं आया तो ये वीडियो ना क्लिक करके देख लीजिए, तब समझ में आएगा। ना मेन दवा है। 1 घंटा आधा घंटा? आधा घंटा 1 घंटा, आपसे जितना कोशिश हो। अभी मैं वॉकिंग आता हूँ नहीं। गैस्ट्रिक की वजह से होता है ना। अब ये तो निकल गया। अब जितना भी इसमें बुलेट का छोटा छोटा टोपी रह गया है वो कुछ ऐसे निकालना है, ठीक है। और ये साइड में डालना है, फिर ये इसमें ये डालना है और एक और छोटा निकलेगा, फिर से इसमें ऐसे डालना है और ये निकाल लेना है, ठीक है ना। और एक लास्ट ये बचा, ये भी निकल गया। अब एक लास्ट में एक ये भी बचा, तो ये भी निकल गया। अब यहाँ पे आप नज़र थोड़ा घुमाइए कि क्या कोई ऐसा दिख रहा है। ये यहाँ पे कुछ, यहाँ पे क्या है? हाँ, मेटल पीस है भाई, मेटल पीस। इसमें मेटल पीस सब में चेक मार देते हैं, ठीक है। मैं बोला था ना कि 2 यहाँ पे मेटल पीस ज़रूर निकलेंगे। कौन कौन से? तो एक ये रहा मेटल पीस, मैं इसको क्लीन करके दिखाऊंगा। और एक तो भाई बुलेट रॉकर इसमें पूरा नया इंस्टॉल कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें नए को ज्वाइंट करके ऑयल में इसलिए छोड़ा जाता है कि इसके अंदर जो भी बुलेट रॉकर है और ये अंदर मैकेनिकल जैम दिया है, स्प्रिंग है, उसमें अच्छे से भाई ऑयल का लुब्रिकेशन हो जाए। जितना हम लोग सेल्फ़ करते हैं, सेल्फ़ मारने में यही सब सहायता करता है भाई, जो भी इसमें पहले से ऑयल लगा हुआ रहता है। तो फाइनली पूरा कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हैं। इंजेक्टर भी फिटिंग हो गया, बस सिर्फ इसका जो वायर है उसको नहीं लगाया, कनेक्टर को, बाकी यहाँ पे हो गया। और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बचा है तो ये वाइल्ड डोर, नीचे भी पूरा कंप्लीट है। बाकी देखिए यहाँ पे आना वंड यूज़ करेंगे ये वाला। और साथ साथ में गैरेज का भी पेंटिंग चल रहा है भाई, देखिए गैरेज का भी पेंटिंग चल रहा है। पहले कुछ अलग कलर था, अब जो देखिए कैसा कलर। तो कैसे हैं आप लोग? आखिरकार हम पूरा जो है वीडियो आपको नहीं दिखा पाए कि कैसे टाइमिंग डाला जाता है। बस वही भाई, अगर देखना चाहते हैं तो ये वाला वीडियो ज़रूर आप क्लिक करके देख सकते हैं। आखिरकार ये गाड़ी जो है बिल्कुल सक्सेस रहा, ठीक है। काम भी बिल्कुल फटाफट रहा, तगड़ा। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। और पहले के मुकाबले अभी जो साउंड देखेंगे क्या ख़राब हो गया है कि बहुत बढ़िया हो गया है। स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने देते हैं, दिखाएंगे आपको। मारी सर, दिख रहा है? कितना बढ़िया साउंड है। यहाँ से फक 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 मार रहा था, पूरा क्लियर। पिकअप 50% ख़त्म हो ही गया था, 50% बचा था, अब वो भी आ गया। ये है गाड़ी वाले भाई साहब, इनसे थोड़ा पूछते हैं कि पहले जो प्रॉब्लम था वो कैसा था, अब जो इनके चेहरे का जो खुशी है, मुस्कुराहट है, कुछ और ही बता रहा है। तो चलिए ना पूछ ही लेते हैं भाई। तो फाइनली गाड़ी जो है मेरे तरफ से रेडी है। भरोसा नहीं है ना, खुद गाड़ी वाले सामने हैं, पूछते हैं। अना ಇವತ್ತು ಹೆಂಗಿದೆ ಗಾಡಿ? ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಮೊದಲು ಸೌಂಡ್ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು ಪಟ ಅಂತ, ಇವಾಗ ಸೌಂಡ್ ಏನಿಲ್ಲ, ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಮತ್ತೆ ಇದು ಪಿಕಪ್ ಸರಿಯಾಗಿದೆ? ಪಿಕಪ್ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ.
ಏನು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಗೆ ನೀನು ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ಗ್ಯಾರೇಜ್ಗೆ? ಇದು ಟೈಮಿಂಗ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿತ್ತು ಹಾಂ ಆ ಬುಲೆಟ್ದು. ಹಾಂ बुलेट ಇಲ್ಲ ನೀವು ಬಂದಿದ್ದೀರಾ टाइमिंग चेंज मारेंगे अस्टे। हम लोग पूरा चेक किया, ये सिर्फ टाइमिंग चेंज के लिए क्या आए थे कि टाइमिंग चेंज करेंगे गाड़ी जो है बढ़िया हो जाएगा। किसी दूसरे वर्कशॉप में मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, अगर कहीं पे और एक काम कराते तो भाई जिस काम से कस्टमर आता है वो काम कर दो, गाड़ी सही हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं है। भाई इनके चेहरे का मुस्कुराहट देखिए। चलते छोड़िए, गाड़ी जो है अब इनके हाथों में दे रहे हैं, काफ़ी बढ़िया खुशी लगा कि भाई ज़्यादा खर्च भी नहीं कराया हूँ और जिस प्रॉब्लम से आए थे वो प्रॉब्लम सॉल्व करके कुछ और ज़्यादा ही गाड़ी को बढ़िया बना दिया है। ओके जी, थैंक यू।